गेमिंग पीसी ढूंढ रहे हो, 8,000 का बजट है, मैं करवाता हूँ ना। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में भूल जाते हो। जो एब्राउनिक का कॉम्बो यूज किया है मदरबोर्ड के साथ, जिसमें आपको 8 GB की रैम, पीजू फैन फ्री एंड आपको इंटेल i5 थर्ड जनरेशन का कॉम्बो मिलता है आपको इनके साथ। एसएसडी में हमने यहाँ पर यूज की है 128 GB एंटी स्पोर्ट की एसएसडी। पावर सप्लाई की हमने यहाँ पर यूज किया है 450 वोल्ट का पावर सप्लाई एंड जेब्रोनिक की तौर से आता है 3 RGB फैन का हमने यहाँ पर यूज किया है कैबिनेट। अगर आपको जीप सेंसर अच्छे लगे हो तो कमेंट में जरूर बता देना।